हाय एवरीवन, फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो मोबाइल का स्पीकर होता है उसमें पानी डस्ट पार्टिकल जो है प्रवेश कर जाता है तो मोबाइल का जो है साउंड वो क्लियर नहीं आता है या स्पीकर ख़राब हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि स्पीकर को कैसे ठीक करें। तो चलिए फ्रेंड्स, कुछ मोबाइल में सेटिंग होता है जिससे आप ऑन कर लेते हैं तो जो आपका मोबाइल का स्पीकर रहता है उससे साउंड निकलने वाला वो क्लियर आता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना लेट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर गूगल है, गूगल पर सर्च कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पर सर्च कर देना है। सर्च करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर ले, ताकि आने वाला इसी तरह का इन्फॉर्मेशन वीडियो अब तक पहुँचते रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, क्या करना है, यहाँ पर सर्च कर देना है फिक्स माई स्पीकर। देखिए यहाँ पर सर्च कर देना है फिक्स। देखिए आप सबसे ऊपर की ओर आ गया, यहाँ पर फिक्स माई स्पीकर, इसी पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर क्लिक कर देना फिक्स माई स्पीकर। जैसे ही क्लिक कीजिए जो देखिए यहाँ पर फर्स्ट वेबसाइट आ गया, यहाँ पर फिक्स माई स्पीकर है, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा सर्चिंग लेने के बाद एक नया इंटरफेस यहाँ पर शो करेगा। देखिए यहाँ पर सर्चिंग लेने के बाद आपको दिखा रहा हूँ, नेट स्लो चल रहा है। देखिए यहाँ पर सर्चिंग लेने के बाद आपको दिखा रहा हूँ कैसे इंटरफेस यहाँ पर शो करेगा। देखिए जैसे ही सर्चिंग लेने के बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस शो कर देगा। देखिए यहाँ पर मेन काम होता है। देखिए नीचे की ओर यहाँ पर लिखा हुआ है क्लिक ऑन टैप बटन अबव द एक्टिव ब्लोअर। देखिए यहाँ पर क्या कहने का मतलब इसका है, जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा आपसे यहाँ पर एक अलग प्रकार के यहाँ पर एक साउंड निकल कर आएगा, जिससे आप 1 मिनट रखने दीजिएगा। देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ कौन सा साउंड निकल रहा है। जैसे यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, फिलहाल मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स इसी तरह का आपको जो है साउंड निकलेगा स्पीकर से। अब इसको बंद कैसे कर, जैसे ही टैप कीजिएगा आपका बंद हो जाएगा। तो इसको आपको 1 मिनट तक रहने देना है। तो इस तरीके से आप कोई भी स्पीकर को साफ़ कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं दूसरे ट्रिक के बारे में। तो क्या करना है, सिंपली यहाँ से बैक कर देना है। सबसे पहले जैसे ही बैक कीजिएगा यहाँ पर देखिए प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहाँ पर सर्च कर देना है वॉल्यूम बूस्टर या बूट स्पीकर। यहाँ पर बूस्ट स्पीकर है, देखिए यहाँ पर इसी को क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिए देखिए यहाँ पर वॉल्यूम बूस्टर करके ऑप्शन है। देखिए यहाँ पर इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। देखिए इसे इंस्टॉल कीजिएगा, यहाँ पर देखिए ओपन लिख कर आएगा, ओपन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही ओपन पर क्लिक कीजिएगा यहाँ पर देखिए 2 ऑप्शन आ रहा है, वॉल्यूम या बूस्ट। देखिए सबसे ऊपर की ओर ये ऑटोमेटिक घटता बढ़ता रहता है। जैसे यहाँ पर इसको देखिए मैं अपन बढ़ा रहा हूँ स्पीकर, ये अपने हिसाब से घटता बढ़ता है। इसको क्या करना है, आपको 20 पर रख देना है। देखिए 20 पर आपको रख देना है। 20 पर रखने के बाद आपको अपने मोबाइल से कोई भी सॉन्ग को आप प्ले कर लीजिएगा। यदि आप 20 पर रखने के बाद वो सुनाई नहीं देता, थोड़ा सा आप इसको इंक्रीज कर लीजिएगा, तो अपने हिसाब से सिलेक्ट करते जाइएगा। चलिए 20 पर रखने पर तभी सुनाई देगा। चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं। देखिए नीचे की ओर यहाँ पर सेटिंग का ऊपर है, और ऊपर की ओर देखिए यहाँ पर एक सेटिंग का एरो है। इसी सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही सेटिंग पर क्लिक कीजिएगा, हेल्प के नीचे और देखिए यहाँ पर सेटिंग का फिर से ऑप्शन है, इसी सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। देखिए यहाँ पर एक मेन काम होता है, क्या करना है, मैक्सिमम अलाउ बूस्ट सबसे नीचे को देखिए यहाँ पर है, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको 60 पर रख लेना है। देखिए यहाँ पर 60 पे है। यदि आप 70, 80, यदि आप 100 पर कर देते हैं तो जो आपका मोबाइल का स्पीकर है वो पूरी तरीके से डैमेज हो जाएगा। तो क्या करना है, आपको 60 पर ही रहने देना है। करने के बाद यहाँ से बैक कर देना है। बैक करने के बाद अपने देखिए यहाँ पर 20 बूस्ट पर 20 पर रखना है। आप गाना बजा लीजिएगा कोई भी, और यहाँ 20 पर, और सुनाई नहीं देगा तब बढ़ा लीजिएगा अपने हिसाब से। तो चलिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप कोई भी स्पीकर को या पानी या डस्ट पार्टिकल घुस गया तो इस तरीके से आप साफ़ कर सकते हैं और आवाज़ भी क्लियर आने लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, और ये हमारे वीडियो से थोड़ा सा भी हेल्प मिला हो तो वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, ताकि आने वाले इस तरह का इन्फॉर्मेशन वीडियो अब तक पहुँचते रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।